नमस्कार दोस्तों। तो स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार इस नई और ताज़ा वीडियो में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं काढ़ा रेसिपी, यानी कि अजवाइन के पत्ते से घर पर ऐसे बनाए काढ़ा जिससे सर्दी जुकाम की हो जाएगी जल्दी से 2 दिन में छुट्टी। तो दोस्तों इसी वीडियो के बाद इसी टॉपिक के ऊपर आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस काढ़ा बनाने का एकदम इजी और घरेलू उपाय है जिससे आपको सर्दी जुकाम जल्दी से चला जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिए, नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा और आधी अधूरी जानकारी प्राप्त होगी। लेकिन दोस्तों उससे पहले बताना चाहूँगा कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए, क्योंकि हम लोग ऐसी हेल्थ से रिलेटेड नई नई वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों मौसम बदलते ही बहुत लोग सर्दी खांसी के चपेट में आ जाते हैं। बच्चे हो या फिर बड़े, सभी के लिए यह बेहद तकलीफदायक होता है। इसकी टेबलेट या सिरप लेने से ज़्यादा अच्छा है कि आप खुद पर ही घर पर काढ़ा बना लें। इस काढ़े में अजवाइन के पत्ते का प्रयोग किया जाता है, जो कि पूरे तरह से औषधीय गुणों से भरी होती है। इसका पौधा ज़्यादातर लोगों के घर या किचन गार्डन में उगाया जाता है। लगातार ठंड और खांसी को दूर करने के लिए अजवाइन के पत्ते बेहद फायदेमंद माने जाते हैं। तो आज हम आपको जो काढ़ा बनाना सिखाएंगे उसकी रेसिपी बेहद ही सिंपल है। दोस्तों यह काढ़ा बच्चों और बड़ों दोनों के लिए दिया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं कि इस रेसिपी को कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों काढ़ा बनाने की सामग्री है 4 से 5 अजवाइन के पत्ते, 1-2 चम्मच हल्दी, 10 से 12 तुलसी के पत्ते, 3-4 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच नींबू और 1 चम्मच शहद। दोस्तों ये सब सामग्री आपके घर के किचन में आसानी से उपलब्ध रहती है। तो चलिए दोस्तों अब जानते हैं कि काढ़ा बनाने की विधि क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले है कि एक पैन को गैस पर हीट करने के लिए रखें और उसमें 1 कप पानी डालें। गैस की आंच को मीडियम फ्लेम पर रखें और पानी गर्म हो जाने के बाद उसमें 4 से 5 अजवाइन के पत्ते डालें। फिर तीसरा पॉइंट ये है कि दोस्तों फिर 1-2 छोटा चम्मच हल्दी मिलाएं। फिर उसके बाद अब इसमें तुलसी के 5 से 6 पत्ते डालकर चम्मच से चलाएं। तो ये सब होने के बाद दोस्तों अब आपको करना है कि इस मिश्रण को कम से कम 5 से 8 मिनट तक अच्छी तरह से उबालें। गैस को स्लो कर दें और अच्छी खुशबू आने तक मिश्रण को कुछ देर और पकाएं। फिर उसके बाद अब गैस बंद कर ले और काढ़े को ठंडा होने दें। फिर इसे एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र कर दे, यानी कि बड़े बाउल में डाल दे। फिर उसके बाद इसमें 3/4 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच नींबू और 1 चम्मच शहद मिलाएं। फिर उसके बाद सभी चीज़ों को एक बार फिर से अच्छी तरह से मिलाएं और एक छोटे से कप में डाल दे, जो कि यानी कि जिसमें भी आपको जिस ग्लास से या फिर कप में से आपको वो काढ़ा पीना है उस कप में आप वो काढ़ा डाल दीजिए। तो दोस्तों ये सब होने के बाद किस लेना चाहिए, यानी कि दोस्तों इसको कितनी मात्रा में आपको पीना चाहिए जिससे सर्दी खांसी जुकाम जल्दी से गायब हो जाए। तो दोस्तों इस काढ़े का सेवन बच्चे और बड़े दोनों कर सकते हैं। 5 साल से बड़े बच्चों को 10 ml और बड़े को 1 से 2 कप काढ़ा दिया जा सकता है। इस काढ़े को दिन में 2 बार या फिर अगर ज़्यादा सर्दी है तो 3 बार भी दिया जा सकता है। यह काढ़ा 1 या 2 दिन तक आराम से चल सकता है। तो दोस्तों यह काढ़ा आप पीकर देखिए और दोस्तों हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि अगर आपकी सर्दी जुकाम गई या नहीं। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने सारे दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर इस वीडियो को शेयर कीजिए। और दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि हम लोग ऐसी हेल्थ से रिलेटेड नई नई वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं।